अलहमदिल्ला आज का ये जो विलाग हम कर रहे हैं एक ऐसे मौके पर कर रहे हैं जब इस किस्म की बातें आप तक और हम तक पहुँचती हैं जिसका ताल्लुक निज़ाम अदल से होता है और उन लोगों के फैसले जो मुल्क की आला अदालतों में बैठे हुए हैं अवामनास पर किस तरह असरअाज़ होते हैं सबसे पहले तो एक मुसलमान होने की हैसियत से ये समझ लीजिए कि हम मुसलमानों को हुक्म ही ये दिया गया है कि हम अदल पर काम करने कर रहने वाले बने उम्मत वसत हैं हम ना हम वो उम्मत है जो ना अफराद का शिकार होती है ना तफरीत का उम्मत वसत कहा गया है हमको कुरान में ना तो किसी भी मामले में आ जाए हर आदमी को ये हुक्म है कि अफरात तो और तफरीत का शिकार ना हो अदल बैलेंस इंसाफ ये सिर्फ बड़े बड़े जजों ही का काम नहीं है ये आपका और हमारा भी काम है इस वक्त बात तो हम उन बड़े जजों की कर रहे हैं मगर उनसे पहले हमें खुद भी सोचना चाहिए कि पहली है चढ़ते चढ़ते ही आखिरी सीढ़ी पर इंसान चढ़ता है जब निज़ाम ऐसा हो जाए मैं और आप ऐसे हो जाए याद रखिए कि अगर थोड़ी सी जगह पर गंदगी पड़ी हुई है तो पूरे गांव या पूरे शहर में उसकी बदबू नहीं जा सकती क्योंकि माहौल बहुत ज़्यादा पाक साफ है गंदगी की एक थोड़ी मकदार उसे मुताफ़न नहीं कर सकती मगर जब आबादी के गांव के शहर के गोशे गोशे में गंदगी के ढेर लगे हुए हों तब तो फिर हर जगह मुताफन होगी और थोड़ी सी खुशबू भी उस गंदगी को दूर नहीं कर सकेगी सारी उम्मत को तो छोड़िए मैं अपने उस छोटे से मुल्क पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ जहाँ आज हम इतने नाराज़ हैं कि क्या फैसला आ गया किस तरह का फैसला आ गया उस आखिरी सीढ़ी पर बैठे हुए उस आदमी के फैसले पर हम इतने आग बगोला हो रहे हैं सबसे पहले हम अपने गिरेबान पर खूब खुद मूर डाल कर देखें क्या मैं जब मुझ पर फैसले का टाइम आता है मैं जब जज बनता हूँ तो मैं भी सही फैसला करता हूँ या नहीं करता हूँ अपने घर का मैं भी सरबरा हूं अपने घर का मैं भी, भी चीफ जस्टिस हूं मैं अपने बच्चों के साथ अदल करता हूं मैं अपने बीवी बच्चों के साथ अदल करता हूं जो भी मामला कभी आया कभी ऐसा लगा कि मैंने हक़ की बात की हो ज़्यादती ना की हो किसी के ऊपर कारोबार में मीशत में माशरत में घर के फ़ैसलों में बरदरी के फैसलों में दूसरे फैसलों में चाहे मैं अकेला बैठा हूँ या किसी के साथ ही बैठा हूँ किसका साथ देता हूँ मैं दोस्तों का साथ देता हूँ या हक़ का साथ देता हूँ सच्ची बात करता हूँ या किसी से मुतासर होकर वो बात कहता हूँ जैसी बातें वो कहलवाना चाहते हैं याद रखिए है मेरे भाई और आजीज़ों एक और एक पहले एक होता है उससे जमा होकर दो होते हैं फिर उसे अगर क्रास मल्टीप्लाई करते चले जाएं फिर तादाद बढ़ती बढ़ती उस जगह जाती है जहाँ पर फैसले भी वही होते हैं उसी अंदाज के होते हैं जो निचले जो निचले दर्जे पर मैं और आप कर रहे होते हैं एक और एक करके बात आगे आगे से आगे बढ़ती है जैसे कहते हैं कतरा कतरा दरिया बनता है सुना तो हुआ है हमने तो इसी तरह जब मजमू तौर पर कौम बेहिस हो जाए उनमें किरदार ना रहे इन हताात का शिकार हो जाए वो किताब जो किताब हिदायत है जिस पर उन्होंने ईमान लाए है ये कहा है कि हम ईमान लाए हैं जब उस पर अमल ना करें हम तब फिर ये होता है कि नीचे से लेकर ऊपर तक गंदगी का ढेर बन जाते हैं फिर किसी पर एतराज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं भी किसी ने कहा है कि उस हमाम में सब नंगे हैं फिर ना किसी ने किसी का लिबादा उड़ा हुआ नहीं है अदल किसी के पास नहीं है फिर किस तरह किस मुँह से जब मैं खुद आदिल नहीं हूँ तो दूसरे को किस तरह कहूँगा यही आज आज हमारा हुआ है किताब अल्लाह हमारे में मौजूद है हम पढ़ते हैं किसी भी सतह पर हम जो है आपके मुताबिक फ़ैसला नहीं करते कहा गया हमें कुरान हम कुरान ने हमें कहा अंदाज़ा लगाइए कि वाइजा कुल तुम फा जब गुफ्तु भी करो तो याद रखो अदल के साथ गुफ्तु हो तुम्हारी इंसाफ के साथ गुफ्तु हो जिससे बात कर रहे हो उसमें भी अदल होना चाहिए किसी का लिहाज नहीं होना चाहिए लाग लपट नहीं होनी चाहिए हेर फेर नहीं होना चाहिए तो जब एक इतने निचले ले, लेवल पर हमें कहा गया है तो क्या अदालत के लेवल पर हमें नहीं कहा गया होगा अल्ला, अल्लाह अल्लाह ने अपने रसूल अलात सलाम के जरिए कुरान में फरमाया अल्लाह के रसूल ने कुरान पढ़ते हुए उमिर तो ले आम और ये बात कर रहे हैं रसूल उन लोगों से जो तो ईमान लाए हुए नहीं थे कि मुझे हुक्म दिया गया है कि जब अदल की बात आए मेरे और आपके दरमियान तो मैं अदल के ज़रिए बात करूं, अदल का फैसला करूं, अल्लाह अकबर अल्लाह ने अपने रसूल के ज़रिए हमें पैगाम दिया दूसरी जगह फरमाया फ़ाकुम बना बेमान सल अल्लाह अहम्मद इनके दरमियान और अपने दरमियान फ़ैसला उससे करना जो हमने तुम्हारे ऊपर नाजिल की है ये किताब उसके फौरन बाद दो आयतों बाद ही फिर फरमाया अल्लाह अकबर मोहम्मद हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं हम दोबारा दोहरा रहे हैं याद रखो कि फैसला करना तो अदल के साथ करना अल्लाह अकबर अब ये अपना अपना मुकद्दर है ये अपना अपना मुकद्दर है कि कोई किसी मुकाम पर पहुँच कर अल्लाह किसी को वो मुकाम दे जो अदालत का चीफ जस्टिस हैं वो कुज्जा है ये उस उस कौम ने अमानत दी है उन्हें उस मुकाम पर पहुँचे हुए हैं एक वाक़ा सुन लिए है पहले हजरत अली रजी अल्लाह का दौर है आपकी ज़रा चोरी हो गई है और मालूम हुआ कि किसी यहूदी के पास है आप गए उसके पास उसने कहा कि हाँ मेरे पास है मगर मैंने किसी से ली है या मुझे किसी से मिली है क्या हुआ है हजरत अली अदालत में चले जाते हैं जज बुलाता है अली रजी अल्लाह त और को भी यहूदी को भी ना यहूदी से पूछता है यहूदी कहता है हाँ मेरे पास है मैंने फला से ली है या चुराई है चुराने का तो नहीं कहा यह है मेरे पास काजी शुरी है उस वक़्त काजी शरी है उस वक़्त ना वो पूछते हैं मीरमिन को एक गवाह है कि आपके पास ही आपकी है फरमाया हाँ मेरा गुलाम और मेरा बेटा है गाल हजरत हसन या हुसैन रजी अल्लाह तुम्हें से कोई एक सा बेटा था कम्बर जो है आपका गवाह है कम्बर ने गवाही दी काजी शरी के सामने कि जी हाँ मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ ये अमीरमोमी के ज़रा है मगर बेटे ने भी हज़रत हसन या हज़रत हुसैन में से भी किसी ने कहा कि ये मेरे वालिद की है ना अमीर है अमीराममोमिनली अंदाज़ा लगाइए कादी साहब कह रहे हैं कि अमीराममोमी मैं आपके ग़ुलाम की तो कबूल करता हूँ शहादत गवाही के आपकी है आपके बेटे की गवाही कबूल नहीं करता हजरत अली कहते हैं काजी साहब क्या आपने अल्लाह के रसूल सलातम का वो फरमान मुबारक नहीं सुना कि हसन और जन्नत के सरदार जन्नत के जवानों के सरदार है फरमाया मुन बिल्कुल सुना है मगर मैं आपके बेटे की शहादत आपके हक़ में कबूल नहीं करता रद्द कर दिया फैसला बाद का मसला उस पर हम बहस नहीं करेंगे आज हमारा मौजू नहीं है अमीरम्दीन के हो सामने होते हुए वो बेटा जो जन्नत के सरदारों के जन्नत के जवानों के सरदार हैं उनकी गवाही कबूल नहीं की कि मैं वालिद के हक़ हाँ में बेटे की शहादत कबूल नहीं करूँगा आज तक काजी शरी का नाम इस फैसले की वजह से पूरी तारीख़ इस्लाम में मनवर आए तक ये अपने अपने मुकद्दर की बात है कि जब फैसला तुम्हारे साहब आए तो वो फैसला किस तरह करते हैं आप जैसा कुरान में अल्लाह ने फरमाया बेही कसरम यादी बेहि कसीरा इसी कुरान में इन्हीं मिसालों के ज़रिए हम किसी को इज़्ज़त दे देते हैं हम इसी मिसालों के ज़रिए किसी को हिदायत दे देते हैं और किसी को गुमराह कर देते हैं ये अपने अपने ज़र्फ की बात है कि किताब अल्लाह के ज़रिए कौन हिदायत हासिल करता है और कौन जो है इसी किताब की वजह से गुमराहि में मुबला हो जाता है यही हाल उन उन उनों का है उन रुतबों का है जो उम्मत की तरफ से कौम की तरफ से किसी को मिले और हम उसका हक़ अदा ना कर सकें कुरान अंदाज़ा लगाइए कुरान ने फरमाया ये हुक्म दिया ये जो अपने नबी सला सलाम को कि अदल की क्या ज़रूरत है माशरे में ना, और फिर हमारे दरमियान अदल ना हो सके हम किसी से मुतासर हो जाएँ कोई मुतासर होकर हमें अपना फैसला बदलवाने पर मुदल फैसला बदलवाने पर हम, हम से हम उस पर राज़ी हो जाए एक बात अल्लाह पूरा मजमून बयान करता आ रहा है और उसके बाद कहता है कि वाला तकुल नीन खसीमा अल्लाह अकबर अपने रसूल सलाम को फरमाया कि फरमा रहा है मजमून ये था कि ये किताब जो हमने नाजिल की है सीधी शहरा दिखाती है दिखा इसके मुताबिक फ़ैसला कीजिए और उम्मत को फिर हुक्म दिया कि ऐसा ना हो कि फ़ैसला करते वक्त जब तुम्हारे पास फैसला आ जाए वला तकुल्लिना तो किसी बददीनत के वकील मत बन जाना अल्लाह हु अकबर किसको कहा जा रहा है जो अदालत के जज हैं जो सुप्रीम कोर्ट है कोई भी कोर्ट हो सबसे बड़ी अदालत दुनिया में जो हमारे यहाँ वो सुप्रीम कोर्ट कहलाती है अल्लाह के सबसे बड़ी अदालत अल्लाह की अदालत है अल्लाह का क़ानून है अल्लाह का कुरान है मगर चूँकि हम माशरे में रह रहे हैं एक निज़ाम है उसके तहत हमें ये बातें इख्तियार करनी पड़ती है तो इस वक्त बात हो रही है चीफ़ जस्टिस साहब जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए हैं ना वला बद दियानत लोगों के वकील मत बन जाना ये जज को कहा जा रहा है और कौन कह रहा है ये अल्लाह की किताब कह रही है याद रखिए मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों ये मामला ऐसा है कि क्या कहा जाए हम तो बहुत कम लोग हैं जो काजी और काज़ीक़ा हैं जो चीफ़ जस्टिस हैं आप क्या समझ रहे हैं कि मुझ जैसे कम इलम के सामने उन्हें मालूम नहीं होगा क्या बात है ये क्यों ऐसा होता है कि हम जो है वो मजबूर हो जाते हैं किसी वजह से क्या हमारा अल्लाह हमें याद नहीं रहता हमें याद नहीं रहता कि इस फैसले की वजह से ज़बानी खल्क हमारे बारे में क्या कहेगी मैं किसको दुनिया को, को राज़ी कर सकता हूं अगर मेरा रब इस फैसले से मुझसे नाराज़ हो गया तो मेरा क्या बनेगा ये तो उन्हें सोचना चाहिए जो उस मुकाम पर बैठे हुए हैं पहले भी हम इस पर पर बात कर सकते हैं किसी भी मुल्क में ये दो इदारे ऐसे हैं अदलिया और इंतजामिया जो अगर सुधर जाए वो मुल्क जो है जन्नत नजीर बन सकता है आज मेरी कौम मेरा मुल्क इंतजार का शिकार क्यों है इसलिए कि जैसे हम खुद हैं ऐसे ही हमारे हुक्मरान हैं ऐसे ही हमारे जज हैं हमारे हुक्मरान भी कहीं बाहर से उड़ कर नहीं आए हमारे जजेस भी कहीं बाहर से उड़ कर नहीं आए ये वही है याद रखिए पूरे दूध में से अगर मक्खन निकलेगा तो वो वही निकलेगा जो दूध में मौजूद होगा अगर दूध में वह तोानाई नहीं है उस जानवर ने वो गज़ा ही नहीं खाई तो मेरे भाइयों कोई तवानाई कोई मक्खन कोई चिकनाई उस दूध में मौजूद ही नहीं होगी यही हाल मेरे उम्मत की उम्मत के उस हिस्से का जो पाकिस्तान में मौजूद है कि वहाँ पर क्रीम और चिकनाई पूरे माहौल में मौजूद ही नहीं है जब मुझ में और आप में मौजूद नहीं है तो हमसे बड़े जो इदारे होंगे उनमें कहाँ से मौजूद होगी कि मेरे और आप जैसे ही लोग वहाँ पर पहुँचते हैं आज अगर हमारे थानों में इंतज़ाम नहीं है आज हमारे थानों में सुनवाई नहीं होती आज हमारे बड़े बड़े इदारे जैसे पहले भी कहा जा चुका है कि करप्ट हैं हाँ करप्ट हैं क्यों करप्ट हैं इसलिए कि मैं और आप भी करप्ट हैं हम सौ रुपए दो सौ रुपये के करप्ट हैं वो लाखों करोड़ों रुपए के करप्ट हैं वो इसीलिए बदनवान हुए कि बदनवानी नीचे से ऊपर तक सराहियत कर गई है एक एक पेड़ में फल बहुत बाद में आता है पहले तो उसकी जड़ें हैं जो कुछ चूसती हैं वही उसके फलों में नमदार होता है आज हमारी अदालत में जो कुछ हुआ है उसके मैं और आप भी इसी तरह हिस्सेदार हैं ये हम हमारी रगों का निकला हुआ ये रगों का निकला हुआ वो रस है जो अदालत उज़मा तक पहुंचा है जब हम में ही कड़वाहट है हम में ही बदानती है तो ऊपर दयानत कहाँ से मौजूद होगी हाँ बिल्कुल काजुला चीफ जस्टिस साहिब इस बात के ज़रूर जो कुछ उन्होंने फ़ैसला किया है इस दुनिया में भी वो इस दुनिया में भी उन पर यह आयद होगा कि वो इसको मुँह दें और आखिरत में भी जब वो खड़े होंगे तो अपना उनका अपना फ़ैसला है वो उनके और उनके अल्लाह के दरमियान होगा मगर मुझे और आपको उनकी नहीं अपने चीफ जस्टिस की फ़िक्र नहीं करनी चाहिए कि वो जाने उनका अल्लाह जाने मगर मैं क्या जवाब दूंगा मुझे ये सोचना है पहले मैं निचले लेवल से अदल शुरू करूं अपने घर से अपने मोहल्ले से अपने कारोबार से अपने दोस्त यारों से वहाँ दयानत अख्तियार करूँ वहाँ अदल इख्तियार करूँ जब इन शाह नीचे से ऊपर तक अदल आ जाएगा ये ये उसूल है ये कानून है मेरे भाइयों मीठा जिस तरह अगर एक एक पूरे ट्रब में एक चम्मच मीठा जो है कुछ असर नहीं कर सकता उसके लिए बहुत ज़्यादा मीठा चाहिए इसी तरह माशरे के भी सुधरने के लिए एक इंसान उससे दस इंसान फिर सौ इंसान जब तक हम नीचे लेवल से नहीं सुधरेंगे सवाल ही पैदा नहीं होता कि ऊपर से हम पर रहमतों की बारिश हो मेरा रब जो तो दिलों में पैदा होने वाले ख्याल को जानता है वो जानता है कि हम कितने नेक हैं हम जितने नेक हैं इतने ही नेक हम पर हमारे हुक्मरान आ रहे हैं इतने ही नेक हम पर जज आ रहे हैं और इतनी नेक हमारी सुप्रीम कोर्ट है और इतने नेक और दयानतदार हमारे काजी और काजीक हैं अल्लाह हम सबको तोफीक दे कि हम अपने आप से शुरू करें वजह ये कि ऊपर बैठे हुए लोगों को गालियाँ दें पहले अपने गिरबान में झाँक कर देख लें कि मैं और आप भी अदल करने वाले सच बोलने वाले इंसाफ करने वाले हक का साथ देने वाले हैं कि नहीं अगर दिल के अंदर से आवाज़ आए कि हाँ हैं तो यकीन कीजिए कि ऊपर तक भी ऐसे लोग पैदा होंगे और अगर गिरबान में झांकने के बाद नदामत हो कि नहीं मैं ऐसा नहीं हूँ तो फिर फ़ला तलुमूनी वुमोन फिर किसी और को मलामत ना करो हम अपने आप को मलामत करेंगे कि हम ही उसी मुकाम पर नहीं हैं कि जहाँ अल्लाह का कहना माने तो हमारे ऊपर बैठे हुए लोग किस तरह वो लोग होंगे जो अल्लाह का कहना माने और उनके मुताबिक फ़ैसला करें मेरा रब मुझे और आपको तोफीक दे कि पहले हम ख़ुद हक की राह पर चलने वाले सच्ची बात करने वाले सच का साथ देने वाले अदल करने वाले बने इन श्ला आहिस्ता आहिस् ऊपर तक खुद ब खुद लोग अच्छे बनते चले जाएंगे फिर किसी को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से कोई शिकायत नहीं होगी وما علينا إلا البلاغ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين